नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूं आज के इस नए यूट्यूब के वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे विंटर से रिलेटेड जो खांसी होती है। ये खांसी बहुत ही ख़तरनाक होती है और जब आप इसका टेस्टिंग करने के लिए जाते हैं, किसी एलोपैथ के पास जाते हैं तो वो आपको लिख देते हैं कुछ ऐसे दवाइयाँ जो एंटीबायोटिक्स, एंटी एलर्जिक्स या फिर कफ सिरप होते हैं, जिसमें भी आपको क्विकली रिलीफ नहीं मिलता। कंटिन्यूसली खांसी होती रहती है, कुछ भी आप खाए, कुछ भी पिए, कोई भी घरेलू नुस्खे आप ले, कभी भी कम नहीं होता। होम्योपैथी में कुछ बेहतरीन दवाइयों के बारे में मैं बताऊंगा। बहुत लंबा नहीं खींचूंगा, शॉर्ट वीडियो है, शुरुआत से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा, सबके लिए महत्वपूर्ण है। ये 4 दवाई जो आज मैं बताने वाला हूँ फॉर्मूले के रूप में बता दूंगा ताकि आप इजीली इसको याद रख सकें। वो फॉर्मूला है ABCH। ABCH, ए से आता है एकोनाइट, बी से ब्रायोनिया, सी से कॉस्टिकम एंड एच से हिप्परसल्फ। ये 4 इंपॉर्टेंट दवाएँ आपको कैसे लेनी है उसका भी मैं थोड़ा थोड़ा बता दूंगा और पोटेंसी भी बता दूंगा, तो शुरुआत से लेकर अंत तक ज़रूर देखना आप वीडियो। एकोनाइट वहाँ दी जाती है जब आपकी खांसी अभी कुछ नहीं है, तुरंत शुरू हो गया, कुछ आपने ठंडा खा लिया या सर्दी में घूम कर आ गए, तुरंत आपको खांसी शुरू हो गई और बहुत तेज़ी से होती है, तो वहाँ पर एकोनाइट बहुत ही ज़रूरी है। हवा का, ठंडी हवा का जब झोंका लगने के कारण जिनको खांसी होती है, एकोनाइट बहुत बढ़िया काम देती है। ब्रायोनिया कहाँ देती है? ब्रायोनिया कंटिन्यूसली आपको हवा लगा, धीरे धीरे स्टार्ट हुआ और वो बढ़ गया, ड्राई हो गया। जब खांसी होती है छाती में ज़बरदस्त दर्द होता है, सर में दर्द होता है खांसते वक्त, तो वहाँ पर ब्रायोनिया बहुत ही क्विकली आपको रिलीफ देगा। कॉस्टिकम वहाँ काम देता है जो तीसरी दवाई है, जब जाड़े में कंटिन्यूसली आप काम करते रहते हैं, एक्सपोजर होते रहते हैं, आपका गला बैठ जाता है, खांसते खांसते गला बैठ जाता है, निकलता नहीं है, तो वहाँ पर कॉस्टिकम काम देता है। वहाँ पर गले में खराश जैसी होती है तो वहाँ पर कॉस्टिकम बहुत बढ़िया काम देता है। हिप्परसल्फ जो चौथी हमारी इंपॉर्टेंट दवाई है, वहाँ पर थोड़ा गीली खांसी होती है, थोड़ा लूज कफ होता है, खड़खड़ की आवाज़ आती है, तो हिप्परसल्फ बहुत बढ़िया काम करती है। और उसको हिस्ट्री में अगर कोई स्किन डिजीज़ था, सप्रेस होकर ये निकला है सर्दी के मौसम में, आमतौर पर वो हिप्परसल्फ दिया जाता है और वो सोने पे सुहागा जैसा काम करता है, बहुत ही क्विकली काम करेगा। अब ये 4 दवाइयों का डिफरेंशिएशन तो मैंने बता दिया है। अब पोटेंसी की जब बात करते हैं तो बच्चों को आप 30 पोटेंसी से शुरू करें। 30 पोटेंसी दिन में 2 से 3 बार 4 बार तक दे सकते हैं अगर एक्यूट कंडीशन रहा। बहुत ज़्यादा खांसी है तो 3-3 घंटे में भी आप दे सकते हैं। 3-4 बूंद डायरेक्टली जीभ पे या फिर 1 चम्मच गुनगुने पानी में आप दे सकते हैं, बहुत क्विकली रिलीफ करेगा। और बड़ों के लिए 30, 200, 1M तक भी दिया जाता है। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, पहले 30 से शुरुआत करें, दिन में 3 से 4 बार करके 5-7 दिन दीजिए, फिर उसका इम्प्रूवमेंट देखिए। अगर इम्प्रूवमेंट हो रहा है या फिर सफिशिएंट नहीं हो रहा है तो आप उसको 200 या 1M में भी दे सकते हैं, लेकिन ज़्यादा रिपीट मत करना। 200 का अगर दें तो 3 या 4 डोज काफ़ी है, अगर 1M का दें तो सिंगल डोज काफ़ी है। ये उसका सीक्वेंस रहेगा। अब मैं आपको बता दूंगा कि दवाई के अलावा खांसी अगर आपको कंट्रोल करनी है तो क्या कर सकते हैं आप। खांसी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो मेडिसिन है वो है गर्म पानी। गर्म पानी अगर आप कंटिन्यूसली गर्गल करें थोड़ा नमक डालकर, तो क्विकली आपको रिलीफ देगा। जो खरोच, जो इरिटेशन होता है थ्रोट में, उसके कारण ज़्यादातर खांसी होती है सर्दी के मौसम में, तो वो उस इरिटेशन को कम करेगा। उस इरिटेशन को कम करने के लिए गर्म पानी में थोड़ा सेंधा नमक डालिए, उसको गर्गल कीजिए 4 से 5 बार, क्विकली आपको रिलीफ देगा। इसके लिए कोई आपको एंटीबायोटिक, कोई एंटी एलर्जिक या फिर एलोपैथी का कोई कफ सिरप लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। आने वाले वीडियो में ऐसे ही सर्दी से रिलेटेड और कुछ बीमारियों के बारे में बात करेंगे, तो कंटिन्यूसली देखते रहिए और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, सबके लिए महत्वपूर्ण है। बहुत बहुत धन्यवाद। जो मेरे नए दोस्त जुड़ रहे हैं, वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ तुरंत नोटिफिकेशन द्वारा आप तक पहुँचे और क्विकली आप उसका फ़ायदा उठा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स अगेन। नमस्कार।